तो आज के इस वीडियो में हम लोग एक बजट मैकेनिकल कीबोर्ड का रिव्यू करने वाले हैं। ये एंड ई स्पोर्ट्स की तरफ से आता है। मॉडल नंबर यहाँ पे MK3000 है। एंड ई स्पोर्ट्स का अगर आपको याद हो, मैंने कैबिनेट का वीडियो बनाया था और मेरा पूरा पीसी बिल्ड का भी वीडियो अपलोडेड है। तो दोनों वीडियो का लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। अगर आप चेक करना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है। तो मैंने इसको ऑफलाइन परचेज़ किया है और ये ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों में मिल जाता है और लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। प्राइस आपको यहाँ पे 2000 के अराउंड पड़ेगा। अगर आप ऑफलाइन मार्केट पे जाके खरीदेंगे तो आपको और भी चीप में मिल सकता है। तो कुछ इस टाइप का बॉक्स पैकिंग है यहाँ पे। और बॉक्स कंटेंट की मैं बात करूँ तो उतना कुछ ज़्यादा बॉक्स कंटेंट यहाँ पे नहीं है। सिर्फ यहाँ पे आपका कीबोर्ड है और वारंटी गाइड है। वारंटी आपको यहाँ पे 1 साल का मिल जाता है। तो बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे बात करें तो ऊपर का जो प्लेट है वो मेटल का बना है और यहाँ पे जो पूरा फ्रेम है प्लास्टिक का है। और यहाँ पे प्लास्टिक का क्वालिटी मुझे ठीक लगा। कंसीडरिंग द बजट 2000 रुपीज़ में आपको बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे काफ़ी सॉलिड दिया है। लेकिन जो प्रमोशन किया गया है अमेज़ॉन पे या फिर इसके वेबसाइट पे कि इसके ऊपर से ट्रक चला दिया, तो वो मुझे कुछ सही नहीं लगा। और इसके ऊपर से ट्रक चलाने की कोशिश भी मत करना। तो बिल्ड क्वालिटी के मामले में मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी सॉलिड बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। और यहाँ पे जो केबल है, केबल भी यहाँ पे केबलर का केबल है और तो उतना आसानी से ये ख़राब नहीं होने वाला है। और प्लस जो यूएसबी है वो भी यहाँ पे गोल्ड प्लेटेड है। और कीबोर्ड का वेट भी काफ़ी भारी है और बिल्ड क्वालिटी में मुझे यहाँ पे कोई भी शिकायत नहीं है। तो मैकेनिकल कीबोर्ड पे यहाँ पे सबसे मेन चीज़ होता है उसका स्विच, कि कौन सा स्विच यहाँ पे यूज़ किया गया है। यहाँ पे आपको ब्लू स्विच यूज़ किया गया है और कौन सा ब्लू स्विच एग्जैक्टली यूज़ किया है वो बताया नहीं गया है। कुछ अमेज़ॉन रिव्यू में मैंने देखा है कि बताया जा रहा है कि चेरी एमएक्स का ब्लू स्विच है। बिल्कुल भी नहीं, यहाँ पे चेरी एमएक्स का ब्लू स्विच हो ही नहीं सकता है, क्योंकि इस बजट पे दूसरे कोई कंपनी तो आपको दे नहीं रहे। प्लस अगर देता तो यहाँ पे बड़ा बड़ा करके यहाँ पे लिखा रहता। तो ये कोई चाइनीज़ रेप्लिकेट होगा चेरी एमएक्स ब्लू का, जो कि सेम टाइप का आपका फ़ील देने की कोशिश करेगा। और एंड ई स्पोर्ट्स कहता है कि ये आपका 50 मिलियन की स्ट्रोक्स को संभाल लेगा और जो की कैप्स है वो भी यहाँ पे डबल इंजेक्टेड है। तो उतना दिक्कत नहीं होना चाहिए, आराम से ये आपका बहुत दिन तक चल जाएगा। तो ब्लू स्विचेस जो है वो क्लिकी साउंड निकालता है। तो यहाँ पे मैं आपको इसका साउंड अभी सुना देता हूँ कि कैसा साउंड आपको यहाँ पे मिलेगा। तो एक गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड है और बिना आरजीबी के कैसे यहाँ पे हम लोग इसको मतलब ख़रीद ले भाई। तो यहाँ पे आरजीबी आपको मिलता है, लेकिन ये प्रॉपर आरजीबी नहीं है। यहाँ पे पर्टिकुलर एक एक की को आरजीबी नहीं मिला है। एक की जो है बस एक ही कलर प्रोड्यूस कर सकता है। और यहाँ पे आप कुछ इफेक्ट्स डाल सकते हो, जैसे कि आप अभी देख रहे हो ऐसा टाइप का आपको इफेक्ट मिलता है। काफ़ी सारे इफेक्ट्स है। इसका ब्राइटनेस को आप कंट्रोल कर सकते हो, स्पीड को कंट्रोल कर सकते हो और जो विंडोज़ लॉक वाला फीचर है वो भी है। और काफ़ी सारे और यहाँ पे फंक्शन है जो कि मैं आपको एक मतलब पूरा लिस्ट अभी दे दूँगा। उसमें आप देख सकते हो कि क्या-क्या आप कर सकते हो। और प्रॉपर आरजीबी के साथ मैकेनिकल कीबोर्ड इस बजट पे तो कोई भी नहीं आता है। आपको हर कीबोर्ड पे वही रेनबो इफेक्ट ही मिलने वाला है। तो यहाँ पे फाइनल कंक्लूजन की मैं अगर बात करूँ तो इसको मैं अभी बहुत टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और मुझे ये काफ़ी पसंद आया। 2000 रुपीज़ में आता है तो बजट की मैकेनिकल कीबोर्ड है, उतना कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट मत कर लेना इससे। ओवरऑल एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको काफ़ी बेटर प्रोवाइड कर देता है और बिल्ड क्वालिटी भी यहाँ पे काफ़ी सॉलिड है। ब्लू स्विचेस जो है मतलब क्लिकी जो फ़ील आता है वो भी बढ़िया है। और यहाँ पे एंटी घोस्टिंग वाला भी फीचर है, जो कि मतलब हर मैकेनिकल कीबोर्ड पे आपको देखने को मिल ही जाता है। लेकिन अगर आप एक्स्ट्रा 800 रुपीज़ ऐड कर सकते हो तो आपको रेड गियर का जो MK881 वाला मैकेनिकल कीबोर्ड है वो आप ले सकते हो। उस पे सिर्फ एक्स्ट्रा आपको जो कीज़ है वो बेटर मिलेगा और ओवरऑल फील जो आएगा आपको थोड़ा सा बेटर आएगा। बाकी जो फीचर्स रहेगा ना पूरा सेम टू सेम है, जैसे उसमें भी आपको प्रॉपर आरजीबी नहीं है, रेनबो इफेक्ट के साथ आएगा और जो इफेक्ट्स है वो भी एकदम सिमिलर ही है। और जो बिल्ड क्वालिटी भी है वो भी सिमिलर है। सिर्फ 800 रुपीज़ पे करोगे आप जो की फील है उसके लिए। तो आई थिंक अगर आप 800 रुपीज़ पे करना चाहते हो, रेडी हो पे करने के लिए, तो आप रेड गियर का MK881 ले सकते हो।